हेलो गाइस, ये मेरी घड़ी है जो मैंने हाल ही में नॉइज़ से ली है। इसके काफ़ी यूनिक फीचर्स भी हैं। इसका एक्टिविटी ट्रैकर, हार्ट रेट मॉनिटरिंग भी। देखते हैं कि ये नीचे रख के हार्ट रेट मॉनिटर करती है या नहीं। ये देखिए, ये 73 की हार्ट रेटिंग दिखा रहा है। इसका मतलब ये फेक है।